जैना है। मैं गुवाहाटी आसाम का रहने वाला हूँ। मेरी उम्र करीब 64 साल है। पिछले 25-30 सालों से मैंने पाया कि मैं थोड़ा भी वातावरण में परिवर्तन अगर होता है तो मुझे तुरंत सर्दी खांसी हो जाती है और बुखार भी आ जाता है। जिस डॉक्टर को मैं दिखाता था वो मुझे कहते कि आपको एलर्जी हो गई है और ठीक हो जाएंगे। कभी कहते फेरेंजाइटिस हो गई है और कभी लेरिंगाइटिस हो गई है। एलोपैथी पर मेरा विश्वास टूट सा गया था। मैंने आयुर्वेद इलाज शुरू करवाया, उससे भी आराम नहीं मिला। धीरे धीरे ये अस्थमा COPD का रूप ले लिया। चेस्ट स्पेशलिस्ट ने मुझे पफ प्रिस्क्राइब किया, जो कि मैं पिछले 4-5 महीने से ले रहा हूँ। इस बीच मैंने वेदराज अनिल का YouTube देखा और मैंने उनसे संपर्क स्थापित किया। उन्होंने मुझे फेदर चेस्ट JN और गट्सी नाभी हर्बल ड्रॉप्स भेजे। मुझे ये दवाई लेते हुए आज करीबन 1 महीना हो गए हैं। मैं 1 अप्रैल 2019 से ये दवाई ले रहा हूँ। मेरे जो बराबर सांस उठती थी उसमें करीबन 70% मुझे आराम है। जो सूखी खांसी आती थी उसमें भी 70% आराम है। मुझे लग रहा है कि मैं ठीक हो रहा हूँ। ऐसा विश्वास हो रहा है कि इनकी दवाई चालू रखी गई तो पूरा ठीक हो जाऊँगा। गले में दर्द और खिचखिच में भी आराम है। इनकी दवाई निश्चय ही करामाती है, परंतु बहुत कम दवाई इन्होंने दी है। बाकी सब दवाई मैंने बंद कर दी है। मेरे प्रोस्टेट की शिकायत है, इसके लिए भी जो दवाई लेता था वह बंद करवा दी है। कहा कि इन्हीं दवाइयों से ठीक हो जाएगा। मैंने योगा थेरापी भी गत 10 दिनों से प्रारंभ की है। लगता है इससे भी फर्क पड़ा है। धन्यवाद।